दोस्तों ये सवाल मेरे से बहुत बार पूछा गया कमेंट्स में कि भाई कार के इंजन की लाइफ कितनी होती है और इसको बढ़ाने के लिए हमें क्या करना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल BLS व्लॉग पे। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में दो टॉपिक पे बात करेंगे हम, जिसमें पहला टॉपिक है आपके कार का जो इंजन है उसकी लाइफ कितनी होती है, और दूसरा जो टॉपिक है वो ये है कि ऐसा क्या किया जाए जिससे कार के इंजन की लाइफ को बढ़ाया जाए। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, और यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज हमेशा की तरह लाइक और शेयर जरूर कर देना, और कमेंट्स करके जरूर बताना कि वीडियो कैसा लगा। और ऐसे ही व्लॉग देखने के लिए BLS व्लॉग को सब्सक्राइब करके और बराबर में बेल आइकन जरूर दबा लेना, ताकि आप तक मेरा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, कार का जो इंजन है उसकी लाइफ को बढ़ाना या कम करना वो सिर्फ और सिर्फ इस बात पे डिपेंड है कि आप उसको कैसे मेंटेन कर रहे हैं, कैसे उसको चला रहे हैं। टाइम टू टाइम आप गाड़ी की सर्विस करवा रहे हैं या नहीं करवा रहे हैं, इंजन ऑयल उसमें सही है या नहीं है, आप गाड़ी को रफ तो नहीं चला रहे हैं। और भी बहुत सारी ऐसी बातें होती है दोस्तों, जिससे आपके कार के इंजन की लाइफ डिसाइड होती है। चाहे कार पेट्रोल की हो या डीजल की हो, इससे फर्क नहीं पड़ता है दोस्तों। फर्क पड़ता है कि आप उसको कैसे मेंटेन कर रहे हैं। और दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आपके कार के इंजन की लाइफ बढ़ जाए तो इसका एक सिंपल सा रूल है दोस्तों, कि आप टाइम टू टाइम उसकी सर्विस करवाइए, इंजन ऑयल चेक करवाइए, और कभी भी गाड़ी को रफ नहीं चलाए, आराम से चलाइए। ऐसा कुछ भी मत कीजिए जिससे इंजन पे बहुत ज्यादा प्रेशर आए और उसमें कुछ प्रॉब्लम हो। और गाड़ी में कुछ भी प्रॉब्लम आए जो इंजन से रिलेटेड है, उसको आप डिले ना करके और टाइम टू टाइम उसको सही करवाए, ताकि आपका इंजन हमेशा सही बना रहे। यदि आप ये सब कुछ करते हैं दोस्तों, तो दोस्तों आप खुद देखेंगे कि आपका जो कार का इंजन है वो अच्छा एवरेज भी देगा और साथ में ज्यादा किलोमीटर तक भी चलेगा। क्योंकि मार्केट में दोस्तों बहुत सारी कार्स ऐसी होती है जो सिर्फ 50,000 किलोमीटर चलने के बाद में ही उनका इंजन बंद हो जाता है और बेकार हो जाता है, क्योंकि वो गाड़ी को सही नहीं चलाते हैं, रफ चलाते हैं, सर्विस टाइम पे नहीं होती है। और बहुत सारी कार्स ऐसी भी होती है दोस्तों जो 3 लाख किलोमीटर तक चलने के बाद में भी अच्छे से कार का इंजन वर्क करता रहता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही था। उम्मीद करता हूँ वीडियो जरूर पसंद आया होगा, तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कर देना। और इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी मुझे फॉलो कर लेना आप, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ।